हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपके लिए फिर से लेकर के आई हूँ सर्दी, खांसी और जुकाम के लिए बहुत ही अच्छा और असरदार उपाय। अभी जो मौसम है उसमें हर कोई सर्दी, खांसी, जुकाम से परेशान है। ऐसा ही कुछ मेरे भी घर में है। मेरे घर में भी सभी सर्दी, खांसी से परेशान है और मैं सभी के लिए घर में मेडिसिन तैयार कर रही हूँ, तो सोचा कि आपके साथ भी शेयर करूँ। एंड ये रेमेडी ऐसा है जिसका 1 से 2 डोज आपको सर्दी, खांसी, जुकाम से राहत दिलाएगा। तो चलिए देखते हैं इसको बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए और इसको बनाना कैसे है। इसको बनाने के लिए आपको सबसे पहले लेना है लौंग, काली मिर्च, तुलसी, अदरक, जायफल, दालचीनी और अजवाइन। अब मैं इसे ग्राइंडर में पीसकर इसका पेस्ट तैयार कर लूँगी। लौंग, काली मिर्च, तुलसी, जायफल, अदरक, अजवाइन और दालचीनी में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज पाया जाता है, जो कि सर्दी, खांसी, जुकाम कॉज करने वाले बैक्टीरिया को किल करता है और हमें सर्दी, खांसी और जुकाम से राहत दिलाता है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ शहद। शहद में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज पाया जाता है। यह गले के खराश को दूर करता है और कफ से राहत दिलाता है। शहद डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है ताकि शहद इसमें अच्छी तरह से मिल जाए। आप इसे 1 हफ्ते तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। अगर सर्दी, खांसी और जुकाम ज़्यादा है तो इसे हर 4 घंटे के अंतराल में बच्चे को आधा चम्मच और बड़े को 1 चम्मच देना है। अगर कम है तो फिर आप इसे सुबह शाम दे सकते हैं। और दोस्तों, रियली ये रेमेडी ऐसा है जिसका 1 से 2 डोज आपको सर्दी, खांसी, जुकाम से राहत दिलाएगा। तो अगर आप भी सर्दी, खांसी, जुकाम से परेशान हैं तो इसको ज़रूर ट्राई करके देखिए। और अगर आप विंटर से जुड़ी कोई भी समस्या से परेशान हैं तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगा हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका लाभ मिल सके। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एंड सब्सक्राइब करने के बाद एक घंटी का बटन आएगा, उसे भी ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे, आप मेरे किसी भी वीडियो को मिस ना कर पाए। तो बने रहिए मेरे साथ। थैंक यू, बाय बाय।